Hello cute babies, welcome back to my channel Bright Minds। अल्फाबेट सीरीज का नेक्स्ट लेटर है के की साउंड है क। काइट, कैंगरू, किंग। नेक्स्ट लेटर इज एल सेज ल। लायन जो जंगल का राजा होता है। लेमन, lizard। Moving on to next letter M की साउंड है म। मैंगो, मंकी, मून जिसको हम चंदा मामा भी कहते हैं। अब नेक्स्ट लेटर है N की साउंड है न। नाइन, नोज, नेस्ट। नेक्स्ट लेटर है ओ की साउंड है ऑ। ऑरेंज, ऑक्टोपस, ऑक्स। आज के लिए इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। बाय।